अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनैना फूड यूट्यूब चैनल पर आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम बना रहे हैं हैदराबादी कढ़ाई, जिसके लिए हमने 1 किलो मटन की चॉप्स ली थी। उसके अच्छे तरीके से हमने धो के उसमें दही, अदरक, लहसुन का पेस्ट हमने 1 चम्मच डाला और कोकोनट और खसखस दोनों को ग्राइंड करके 1-1 चम्मच हमने उनका डाला और इसको हमने 1 घंटे के लिए मैरिनेट करके रख दिया है, ताकि हमारा जो मटन है वो अच्छे तरीके से इसके अंदर इसका फ्लेवर भी आ जाए और ये गल भी जाए। अब हमने एक पैन लिया है, उसके अंदर हमने 1 कप के करीब ऑयल डाला। अब इसको हल्का सा हम गरम करेंगे, बाकी तमाम मसाले जो इसके अंदर डालेंगे वो आपको बताते हैं। ऑयल हमारा गरम होने के करीब है। अब इसके अंदर जो बाकी मसाले हमने डालने हैं वो डालेंगे। 4 हमने बड़े साइज के टमाटर लिए हैं, उसको हमने ग्राइंड कर लिया है। जब तक हमारे टमाटर ग्राइंड होते हैं तब तक हम आपसे, अब ग्राइंड हो चुके हैं, पहले वो डाल लें, फिर बाकी बातें बाद में करेंगे। ये 4 टमाटर जो लिए थे उनको ग्राइंड किया और इसके अंदर अब हमने 1 चम्मच डाली है लाल मिर्च का पाउडर, 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर, 1 चम्मच हमने ज़ीरा डाला है, 1 चम्मच हमने खुश्क धनिया पाउडर डाला है और 1 चम्मच अब इसके अंदर हम नमक डालेंगे। इन तमाम चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करके इसकी भुनाई करेंगे। जब तक हमारा मसाला जो है अच्छे तरीके से भुनेगा नहीं तो इसका जो फ्लेवर है वो अच्छे तरीके से नहीं आएगा। तो जब भी आप कोई भी खाना बनाएं तो भुनाई अच्छे तरीके से किया करें, ताकि अब हमने इसके अंदर 2 हरी मिर्चें डाली हैं, वो भी इसके साथ उसकी भी भुनाई करेंगे। इससे मसाले में जो फ्लेवर होता है वो बहुत ही मज़े का आता है। हरी मिर्चों का अपना ही टेस्ट होता है। मसाला हमारा भुनाई हो चुका था, जो हमने मटन मैरिनेट किया हुआ था वो इसके अंदर डाला है। इसको भी 2 से 3 मिनट के लिए हम अच्छे तरीके से भूनेंगे और उसके बाद बाकी जो इसके अंदर हमने डालना है वो आपको बताते हैं। अब हमारी भुनाई हो चुकी है। दही जो हमने लगाया हुआ था वो उसने भी अपना पानी निकाला है, तो अब इसके अंदर हमने इसको प्रेशर तो देना नहीं है, हमने वैसे ही इसको गलाना है। तो इसके अंदर हम 1 गिलास पानी डालेंगे और हल्की आंच पे रख देंगे जब तक हमारे जो मटन है वो अच्छे तरीके से गल ना जाए। और ग्रेवी भी हम अपने हिसाब से रखेंगे, आपको जैसे पसंद है आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। हमारी ग्रेवी जो है वो रेडी हो चुकी है और हमारा मटन भी अच्छे तरीके से रेडी हो चुका है। अब हम इसके अंदर 3 से 4 हमने हरी मिर्चें डाली हैं और अदरक जो हमने गार्निश के लिए रखी हुई थी वो पहले भी इसके अंदर डाल रहे हैं और बाद में भी इसके अंदर डालेंगे और 1 चम्मच हमने कसूरी मेथी डाली है। अब इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। शुक्रिया।